हेलो दोस्तों, क्या आपका भी एसी से साउंड आता है या स्प्लिट एसी है या विंडो एसी है, उससे क्या आवाज़ आती है? तो देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ, 2 ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आपकी 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, अगर आपके पास विंडो एसी है तो विंडो एसी का जो आवाज़ आने का रीज़न है दोस्तों, देखिए एक तो नीचे कंप्रेसर का नीचे रबड़ लगा रहता है। अगर कंप्रेसर का जो नीचे का रबड़ होता है खराब हो जाता है तो उससे आवाज़ आएगा, बॉडी से टच होता है तो आवाज़ आएगा, या तो फैन ब्लेड टूटा है या ब्लोअर टूटा है इसलिए आवाज़ आएगा। आपका प्रॉब्लम ये हो सकता है दोस्तों। अगर आपके पास वहीं स्प्लिट एसी की बात करता हूँ, अगर आपके पास स्प्लिट एसी है तो देखिए स्प्लिट एसी के अंदर कई रीजन होते हैं। देखिए सबसे पहले दोस्तों मैं बताता हूँ, जो ब्लोअर के अंदर डस्ट आ जाती है तब आपकी आवाज़ करता है, या तो फिल्टर ब्लॉक है तब आवाज़ करता है, या तो मोटर के अंदर बेयरिंग जो होती है वो बेयरिंग खराब हो गई तो आता है। तो दोस्तों आई उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। थैंक यू।